वो ऐसे है संत किसी चीज की कमी न जिसके दरबार में। जेल धाम से आने की करो दया, पलक बिछाए बैठे हैं हम आपके इंतजार में। आप जैसा संत नहीं हजारों में, गूंज रहे हैं आपके जयकारे हर घर बारों में। हो रही है चर्चा आपकी हर अखबारों में। बदल दी किस्मत लोगों की जो बैठा है संत जेल हिसार में। जेल धाम से आने की करो दया, पलक बिछाए बैठे हैं हम आपके इंतजार में। वीडियो को पूरा देखने के लिए फैक्टफुल डिबेट्स यूट्यूब चैनल पर विजिट करें।